बार बार एलर्जी, कोल्ड, स्नीजिंग, सुबह उठते ही नाक बंद। आयुर्वेद कहता है ये सब कफ जमने की वजह से होता है। जब कफ बॉडी में रुकता है तो ब्लॉकेज क्रिएट होता है। लेकिन यही नहीं, आगे चल के ये कफ और बड़ी बीमारियां पैदा करता है। पीसीओडी, इरेगुलर पीरियड्स, वेट गेन, इनफर्टिलिटी, इवन ट्यूबल ब्लॉक भी क्रिएट हो सकता है। इस कफ को रूट से निकालने के लिए सबसे पावरफुल थेरेपी होती है वमन पंचकर्म। पेशेंट्स बोलते हैं ब्रीदिंग इजी और बॉडी लाइट फील होती है और हार्मोनल इम्बैलेंस इजीली क्योर होता है। वमन में कंट्रोल डिटॉक्स के द्वारा एक्सेस कफ बॉडी से बाहर निकाला जाता है। इसके कारण बॉडी रिसेट होती है। तो सिर्फ सिम्टम्स ट्रीट मत करो, रूट कॉज पे काम करो।